आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो दाल चावल को चम्मच से नहीं बल्कि अपने हाथों से खाते हैं? तो भाई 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 यकीन मानो, यमराज भी चित्रगुप्त को बोलता होगा इसका नाम काट दे, ये मरेगा ही नहीं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं? देखो, जब आप अपने हाथों से खाना खाते हो तो जैसे आपके हाथ खाने को टच करते हैं तो हाथों की नर्व्स के द्वारा एक सिग्नल आपके ब्रेन को जाता है कि खाना आने वाला है। फिर ब्रेन आपके मुंह को एक सिग्नल भेजता है कि लार बनाओ, और एक सिग्नल आपके पेट को भेजता है कि पाचन रस बनाओ। इसका मतलब खाने को पचाने के लिए कुछ ही सेकंड में एक पूरी टीम तैयार हो जाती है। और ये बहुत बड़ा कारण है कि 100-100 साल तक हमारे बुजुर्ग जिंदा रहते थे, क्योंकि वो अपने हाथों से खाना खाते थे। इस बात को उन लोगों से जरूर शेयर करना जो